हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू YSR एकेडमी। लास्ट मॉड्यूल में हम लोगों ने ये समझा कि क्लीवेज कैसे हुआ। वी ऑल्सो अंडरस्टूड ब्लास्टुलेशन का प्रोसेस एंड देन फॉलोड बाय गैस्ट्रुलेशन। सो स्टूडेंट्स, ये तीन प्रोसेस खत्म करने के बाद एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है, विच इज द प्रोसेस ऑफ प्रेगनेंसी। सो स्टूडेंट्स, वॉट इज प्रेगनेंसी? प्रेगनेंसी इन टर्म्स, इन सिंपल टर्म्स, इज नथिंग बट द development of the embryo। जो छोटा सा सेल एक zygote था, वो develop होते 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 fetus बना, बड़े बड़े cells बने, germinal layers बना, वो पूरा process का development जो है, that is what is nothing but the pregnancy। It can last for about 266 to 280 days approximately। अगर हम लोग बात करेंगे तो it is 9 months, ठीक है। So जब अपन इसके बारे में बात करेंगे, so pregnancy of humans is about 9 months। This pregnancy involves nothing but the core development of the baby। So there is development of different types of organs। It can be different types of tissues and different types of organ systems। So इनके development का पूरा जो वक्त है वो हम लोग pregnancy में बात करते हैं। Pregnancy जो है वो because it's a span of 9 months, it is divided into what is called as 3 trimesters। Students, trimester is a period of 3 months। So 3 trimester hai, namely the first trimester, which is from 1 to 3 months, okay। Then you have the second trimester, which is from 3 to 6 months, okay, and the final trimester, which is the third trimester, from period of 6 to 9 months। सो ये पूरा पूरा टाइम पीरियड हमारा 3 trimester में डिवाइड किया है। तो कैसे किया है, देखो अभी अपन 3 trimester का बात करें। यहाँ पे द वेरी फर्स्ट trimester starts from 1 to 12 weeks, that is the first 12 weeks of development। Nutrients from the endometrium are given to the developing embryo for the first period of 2 to 4 weeks। Then it is a major period of organogenesis where the size of the fetus is 3 centimeters। मतलब जो length है baby का वो 3 centimeters है। बहुत important phase है organogenesis का, जहाँ पे limbs बन जाते हैं। Limbs मतलब हाथ हो गए, दोनों हाथ हो गए, पैर हो गया, ये development हो रहा है। There is development of central nervous system, circulatory system, and one important point to note here is that heart begins to develop or start beating at the 6th week। By the end of the first trimester, the size of the baby or the fetus, so called, is approximately 7 to 10 centimeters. And यहाँ से placenta का development भी बच्चे start हो जाता है। ये first trimester में जहाँ पे बहुत सारे major developmental चीजें हो रही है। Second trimester जो है, it is from 13th to 26th week. Okay, where the size of the fetus is 30 centimeters, there's a hormone called as an HCG, called as a human chorionic gonadotropin, jiska level down ho jata hai. Corpus luteum will eventually degrade and deteriorate, and corpus luteum ka function will be taken up by the placenta. Corpus luteum was responsible for the initial developmental stages, for providing the hormones and the all of those things। Now placenta will maintain that hormonal levels, and यहाँ पे आप estimated delivery date भी calculate कर सकते हैं। मतलब pregnancy कब delivery होगा ये आप यहाँ पे calculate किया जा सकता है। Eyebrows हो गए, बच्चे के hairs हो गए, ये काफी ज्यादा evident यहाँ पे होते हैं। So second trimester ऐसे चलते चलते approximately 6 week आ गया है। थर्ड ट्राइमेस्टर इज फ्रॉम द 27th वीक टू द टाइम पीरियड ऑफ पार्चुरेशन। यहाँ पे एग्जैक्टली क्या है, फीटस का साइज इज 50 सेंटीमीटर्स, मदर के ऑर्गन, बिकॉज साइज ऑफ द बेबी इज स्टार्टिंग इंक्रीजिंग, राइट, बेबी का साइज बढ़ते जा रहा है। बिकॉज बेबी का साइज बढ़ते जा रहा है, फीटस का साइज डेवलपमेंट होने की वजह से मदर के बहुत सारे ऑर्गन कंप्रेस हो जाते हैं, मेनली दो। एक सबसे पहला स्टमक ऑन द अपर एंटीरियर साइड,
एंड लोअर में यूरिनरी ब्लैडर, बिकॉज यूरिनरी ब्लैडर कंप्रेस हो रहा है, उसके ऊपर प्रेशर पड़ रहा है, यूरिनरी ब्लैडर के प्रेशर पड़ने की वजह से मम्मी को फ्रीक्वेंट यूरिनेशन हो सकता है, एंड बिकॉज स्टमक पे अपर साइड पे प्रेशर पड़ रहा है तो इसके जैसे साइज ऑफ द स्टमक इज रिड्यूस्ड, एंड बिकॉज साइज ऑफ द स्टमक इज रिड्यूस्ड मदर माइट फील हंग्रियर मोर देन यूजुअल. ओके, सो दैट इज दैट कैन बी देयर बिकॉज ऑफ द डाइजेस्टिव एंड द यूरिनरी ब्लॉकेजेस. सो ये तो हुआ तीन प्रेगनेंसी के तीन फेजेस के बारे में स्टूडेंट्स. नाउ यू हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट इज कॉल्ड एज द प्लेसेंटा. नाउ प्लेसेंटा ऐसा है क्या, जरा बात को समझिए बच्चे लोग. प्लेसेंटा को अगर मैं डिफाइन करता हूं, प्लेसेंटा इज नथिंग बट इट इज अ टाइप ऑफ अ इंटीमेट, इट इज अ टाइप ऑफ अ इंटीमेट कनेक्शन, इट इज अ टाइप ऑफ अ इंटीमेट कनेक्शन बिटवीन बिटवीन मदर मदर एंड द बेबी. बच्चे के और मम्मी के बीच के कनेक्शन को आप बोलते हो प्लेसेंटा. प्लेसेंटा का फंक्शन क्या है सर? प्लेसेंटा कैन हेल्प हेल्प इन एक्सचेंज ऑफ न्यूट्रिएंट्स, इट कैन हेल्प इन एक्सचेंज ऑफ न्यूट्रिएंट्स. ओके, इट कैन ऑल्सो हेल्प इन एक्सचेंज ऑफ गैसेस. ओके, सो आपके जो गैसेस रहेंगे वो भी एक्सचेंज हो सकते हैं. मतलब क्या, बेसिकली डिफरेंट टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन जो मम्मी बेबी को प्रोवाइड करती है, एंड एट द सेम टाइम जो न्यूट्रिशन से फॉर एग्जाम्पल ग्लूकोज हो गया, से फॉर एग्जाम्पल इन इन अदर टर्म्स वेन वी टॉक अबाउट एक्सचेंज ऑफ गैसेस, इट कैन बी ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड, कि बेबी को जो ऑक्सीजन रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ जो ऑक्सीजन है वो प्रोवाइड करना, फिर जो बेबी ने CO2 बनाया उसको ट्रांसपोर्ट करवाना, फिर न्यूट्रिशन के बारे में बात करना कि न्यूट्रिशन मम्मी से बेबी तक पहुंचे, ये भी सारा का सारा चीज जो है वो प्लेसेंटा करता है. जब आप इसको समझेंगे, प्लेसेंटा मेनली दो पार्ट से बना है. ओके, प्लेसेंटा दो पार्ट से बना है गाइस, इसके दो पार्ट से. कौन से दो पार्ट से? सबसे पहला जो पार्ट बेबी को अटैच है, ओके, जो पार्ट बेबी को अटैच है दिस इज कॉल्ड एज द फीटल प्लेसेंटा. ओके, इसको आप क्या बोलेंगे? यस, फीटल प्लेसेंटा. दूसरा जो मम्मी को अटैच है, विच इज अटैच्ड टू मदर, इट इज कॉल्ड एज द मैटरनल प्लेसेंटा. सो बिकॉज एक ही ऑर्गन दो अलग अलग इंडिविजुअल से डिराइव्ड है. ओके, कैन यू सी दिस? एक ही ऑर्गन है जो बच्चे से और मम्मी से डिराइव्ड है. बिकॉज इट इज हैपेंड लाइक दिस, ह्यूमन प्लेसेंटा इज व्हाट इज कॉल्ड एज हीमोकोरियल. ओके, आप उसको बोलेंगे हीमोकोरियल बिकॉज इट इज डिराइव्ड फ्रॉम मदर एंड द बेबी. नाउ स्टूडेंट्स, अपार्ट फ्रॉम दैट, इफ यू कैन नोटिस, यहाँ पे प्लेसेंटा के साथ साथ आपको जिस बेबी जिस थैली में रहता है, जिस बैग में रहता है, उसको बोलेंगे एमनियोटिक सैक. और इस एमनियोटिक सैक में देर इज अ फ्लूइड विच इज कॉल्ड एज एन एमनियोटिक फ्लूइड. दिस एमनियोटिक फ्लूइड विल मेक श्योर दैट द बेबी डज नॉट ड्राई आउट, एंड टू मेक श्योर दैट यू हैव एन एमनियोटिक फ्लूइड विच इज कवर्ड बाय एन एमनियोटिक सैक. ठीक है, प्लेसेंटा अलग अलग टाइप के हॉर्मोन्स भी रिलीज कर सकता है. ठीक है, प्लेसेंटा विल ऑल्सो रिलीज सर्टन हॉर्मोन्स. ठीक है, लाइक देर कैन बी एन हॉर्मोन कॉल्ड एज रिलैक्सिन, there can be hormone called as progesterone, okay, there can be hormone called as estrogen and so on and so forth. So ye sare hormones bhi placenta release kar sakta hai. So students, hum logon ne kya kya dekha hai? Hum logon ne abhi pregnancy ka baat kiya, teen trimesters ka baat kiya, placenta ke development ka baat kiya. Next process kya hoga? Definitely now we have to deliver the baby. The next process is nothing but called as the process of delivery, which is called as the parturation. Okay students, now अपने पास क्या है? Parturation है. Parturation, what is parturation? Parturation is nothing but the process of expulsion of the baby. ठीक है, it's a process of expulsion of the baby. कि baby के expulsion के process को आप पार्चुरेशन बोलते हो. इन सिंपल टर्म्स, इन कॉमन लेमन टर्म्स, दिस पार्चुरेशन कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज डिलीवरी.
कैसे करते हैं, कैसा रेगुलेशन है इसका, रेगुलेशन इज डन बाय द कॉम्प्लेक्स, इसका जो रेगुलेशन है काफी टाइट है गाइस, इसका टाइट रेगुलेशन बिकॉज बहुत सारे नर्वस सिस्टम्स के कंपोनेंट इसके अंदर इन्वॉल्व है. सो दिस पार्चुरेशन इज रेगुलेटेड रेगुलेटेड बाय कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स न्यूरो एंडोक्राइन मैकेनिज्म. ओके, कॉम्प्लेक्स न्यूरो एंडोक्राइन मैकेनिज्म के जरिए यहां पे रेगुलेशन चलता है. अभी एग्जैक्टली है क्या. नाउ द सिग्नल फॉर द प्रोसेस ऑफ डिलीवरी बिगिंस फ्रॉम द बेबी इटसेल्फ. ठीक है, मतलब जो डिलीवरी जो होने का जो सिग्नल है वो बेबी खुद ही देता है थ्रू द फीटस. जो रहेगा फीटस का जो एड्रीनल ग्लैंड है, ओके, एड्रीनल ग्लैंड किडनी के ऊपर होता है. ये जो किडनी किडनी के ऊपर का जो एड्रीनल ग्लैंड है, दिस एड्रीनल ग्लैंड इज गोइंग टू रिलीज वन हार्मोन व्हिच इज कॉल्ड एज एन ACTH. ओके स्टूडेंट्स, नाउ व्हाट डू यू मीन बाय ACTH? ACTH इज नथिंग बट एड्रीनो कॉर्टिको ट्रॉपिक हार्मोन. ओके, एड्रीनो कॉर्टिको ट्रॉपिक हार्मोन, ये ACTH. This ACTH is going to enter, अभी देखो यहां से चेंज हो गई चीजें. This ACTH is going to enter into mother's blood. ओके, मम्मी के ब्लड में एंटर करेगा और मम्मी के ब्लड में एंटर करने के बाद इट इज गोइंग टू स्टिम्यूलेट, इट इज गोइंग टू स्टिम्यूलेट अ हॉर्मोन विच इज कॉल्ड एज ऑक्सीटोसिन. ऑक्सीटोसिन बच्चों, ये भी पता होना चाहिए आपको कि ऑक्सीटोसिन इज ऑल्सो कॉल्ड एज द लेबर, इज ऑल्सो कॉल्ड एज द लेबर हॉर्मोन. इसको आप लेबर हॉर्मोन भी बोलते हैं. कहां से रिलीज किया ये? नाउ यू हैव अ चैप्टर कॉल्ड एज कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन इन योर 12th सिलेबस. वहां पे आप जानेंगे कि कौन से हॉर्मोन्स कहां से रिलीज होते हैं. सो ब्रेन में एक छोटा सा स्ट्रक्चर है विच इज कॉल्ड एज अ पिट्यूटरी ग्लैंड. इट्स अ मास्टर एंडोक्राइन ग्लैंड, बहुत सारे हमारे बॉडी के ग्लैंड को रेगुलेट करता है. सो उसी का एक हिस्सा है विच इज कॉल्ड एज पोस्टीरियर पिट्यूटरी. ओके, पोस्टीरियर पिट्यूटरी, पोस्टीरियर पिट्यूटरी इज अ रीजन ऑफ द पिट्यूटरी ग्लैंड विच इज प्रेजेंट इन साइड द ब्रेन. वहां से ऑक्सीटोसिन रिलीज हो जाएगा. एंड ऑक्सीटोसिन क्या करेगा पता है? अभी मैकेनिज्म स्टार्ट. ऑक्सीटोसिन क्या करने वाला है? ये जो भाई साहब ऑक्सीटोसिन रहेगा ना, ऑक्सीटोसिन, इट इज गोइंग टू गिव अ स्ट्रॉन्ग, इट इज गोइंग टू गिव अ स्ट्रॉन्ग यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस. ओके, ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस देता है. मतलब क्या? यूट्रस को स्क्वीज कर देता है. सो जब यूट्रस का स्क्वीजिंग स्टार्ट होता है तो इट हैपेंस इन 3 स्टेजेस. द वेरी फर्स्ट स्टेज इज व्हाट इज कॉल्ड एज डायलेटेशन. ओके, डायलेटेशन, सबसे पहले डायलेटेशन मतलब क्या? बिकॉज ऑफ द स्क्वीजिंग, ठीक है, बिकॉज ऑफ द कॉन्ट्रैक्शन कॉन्ट्रैक्शन ऑफ यूट्रस, यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन होने के कारण यहां पे जहां पे यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, बेबी जो है ना, बेबी इट इज पुश्ड टुवर्ड्स सर्विक्स. सर्विक्स वॉज दैट पार्ट विच वॉज जस्ट बिफोर जस्ट आफ्टर द वजाइना. सो वजाइना के जस्ट उधर तक बेबी को पुश कर देता है. सो बिकॉज बेबी वहां तक पुश हो जा रहा है, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज है कि बेबी का जो मतलब जो एमनियोटिक सैक है ना, एमनियोटिक सैक, अभी जस्ट बताया लास्ट वाले स्लाइड में, दिस ब्रेक्स. ओके, दिस ब्रेक्स, और ये टूटने के कारण देर विल बी लीकिंग लीकिंग ऑफ एमनियोटिक फ्लूइड. दिस इज नथिंग बट व्हाट इज कॉल्ड एज अ डायलिटेशन, जहां पे बेबी अंडर द एक्शन ऑफ अ हार्मोन कॉल्ड एज एन ऑक्सीटोसिन caused the squeezing or the contraction of the uterus, and because uterus ka contraction ho gaya hai, iske wajah se baby is pushed near the cervix and his head, his or her head is facing near down. Matlab baby ka jo sar rehta hai, wo cervix ke taraf hai, theek hai?
एंड एमनियोटिक सैक विल ब्रेक, देयरफॉर देयर विल बी लीकिंग ऑफ व्हाट इज कॉल्ड एज द एमनियोटिक फ्लूइड. दिस इज डायलिटेशन. सेकेंड क्या रहेगा? सेकेंड इज नथिंग बट एक्सपल्शन. ठीक है, सेकेंड प्रोसेस जो रहेगा इज नथिंग बट एन एक्सपल्शन प्रोसेस. व्हाट इज एक्सपल्शन अबाउट? एक्सपल्शन मतलब क्या? जहां पे देयर विल बी रिलीज और इजेक्शन ऑफ द बेबी अंडर द इंफ्लुएंस ऑफ हॉर्मोन कॉल्ड एज एन ऑक्सीटोसिन. बेबी इज पुश्ड आउट ऑफ द यूट्रस. यूट्रस से जैसे बेबी बाहर आ जाएगा, दिस प्रोसेस इज नथिंग बट एन एक्सपल्शन. नंबर थ्री इज नथिंग बट मच इजियर. नंबर थ्री इज वॉट इज कॉल्ड एज द प्लेसेंटल स्टेज. अभी देखो गाइज, प्लेसेंटल स्टेज में क्या है कि आपने बेबी को तो बाहर निकाला, बट अभी आपको क्या करना पड़ेगा? आपको बेबी के साथ जो प्लेसेंटा और जो अम्बिलिकल कॉर्ड है उसको भी तो निकालना है. ठीक है, आप अगर पीछे जाएंगे थोड़ा सा यहाँ पे, तो आपको ये नोटिस होगा कि यहाँ पे मैंने एक स्ट्रक्चर बनाया जिसका नाम है अम्बिलिकल कॉर्ड. अम्बिलिकल प्लेसेंटा ये वाला लेयर, ठीक है, अम्बिलिकल कॉर्ड ये वाला हिस्सा. ये जो अम्बिलिकल कॉर्ड है इसके पास दो मेजर ब्लड वेसल्स है. अभी मैं तुमको एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, यहाँ पे दो मेजर ब्लड वेसल्स है. एक होता है जिसको आप बोलते हो आर्टरी, ओके, और एक मेजर दूसरा ब्लड वेसल होता है विच इज कॉल्ड एज द वेन. ओके, आर्टरीज एक्चुअली में टू होती है, वेन्स एक्चुअली में वन होती है. सो एक्चुअली में आपको अम्बिलिकल कॉर्ड को भी कट करना है, प्लेसेंटा को भी निकालना है. सो प्लेसेंटा के निकालने के पूरे प्रोसेस को आप क्या बोलोगे? प्लेसेंटा के पूरे निकालने के प्रोसेस को प्लेसेंटल स्टेज बोलते हो. सो यहाँ पे क्या होता है? यहाँ पे देयर इज नथिंग बट रिमूवल ऑफ प्लेसेंटा. इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अदरवाइज मदर वोंट बी एबल टू लैक्टेट. मम्मी को लैक्टेशन, मम्मी को दूध प्रोडक्शन का प्रोसेस नहीं होगा. सो देयरफॉर प्लेसेंटल स्टेज इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो आपने प्रेगनेंसी में क्या देखा? डायलिटेशन है, एक्सपल्शन, प्लेसेंटल स्टेज. यहां से क्वेश्चंस फॉर्म होना इन अ वे थोड़ा लाइक इन माय ओपिनियन इज अ डिफिकल्ट टास्क, बट ओवरऑल आपने ओवरऑल एक आइडिया ले लिया कि हॉर्मोनल रेगुलेशन क्या है. आई थिंक आपको कॉन्सेप्ट समझ चुका है. ठीक है, एक बार बेबी आउट हो गया, देन देयर इज नथिंग बट द नेक्स्ट पार्ट व्हिच वी हैव टू डिस्कस इज व्हाट इज कॉल्ड एज अ प्रोसेस ऑफ लैक्टेशन. ठीक है, लैक्टेशन, लैक्टेशन मतलब जहां पे देयर विल बी प्रोडक्शन ऑफ मिल्क. ठीक है, मिल्क का प्रोडक्शन. सो अभी मिल्क का प्रोडक्शन कैसे करेंगे? देयर इज वन हार्मोन व्हिच इज कॉल्ड एज इन प्रोलैक्टिन. स्टूडेंट्स ये नाम आपको पता होना. सारे हॉर्मोन्स हम लोग कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में कवर करेंगे, तो अभी मैं सिर्फ जितना वो हॉर्मोन उसका काम उतना ही बता रहा हूं आपको. सो देयर इज अ हॉर्मोन कॉल्ड एज प्रोलैक्टिन. ओके, प्रोलैक्टिन. ये जो प्रोलैक्टिन है, इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रोसेस ऑफ, इट स्टिम्युलेट्स द मैमरी ग्लैंड्स टू प्रोड्यूस व्हाट इज कॉल्ड एज मिल्क. मिल्क प्रोडक्शन में बहुत हेल्प करता है. सो मिल्क प्रोडक्शन में हेल्प करने वाला हॉर्मोन इज प्रोलैक्टिन. प्रोलैक्टिन जैसे रिलीज हो गया, मम्मी द मदर विल स्टार्ट टू मेक और सिंथेसाइज मिल्क. दिस फर्स्ट मिल्क विच मदर गिव्स टू द बेबी, ये जो फर्स्ट मिल्क है, दिस फर्स्ट मिल्क इज नथिंग बट इट इज कॉल्ड एज कोलोस्ट्रम. ठीक है, इसको आप क्या बोलते हो? कोलोस्ट्रम. इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. वाई इज इट इंपॉर्टेंट? बिकॉज गाइज, फर्स्ट मिल्क जो होता है ना, फर्स्ट मिल्क, दिस फर्स्ट मिल्क कंटेन्स प्रोटीन, हाई प्रोटीन. देन देयर कैन बी डिफरेंट टाइप ऑफ एंटीबॉडी. एंटीबॉडी हमारे इम्यून सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, एक इंपॉर्टेंट प्रोटीन है. एक टाइप का एंटीबॉडी विच इज कॉल्ड एज एन IgA. ये एंटीबॉडीज हो सकती है, प्रोटीन्स हो सकता है. तो फर्स्ट मिल्क इज वेरी वेरी न्यूट्रिशियस, वेरी वेरी न्यूट्रिशियस. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, दिस फर्स्ट मिल्क इज लो ऑन. ओके, सो बच्चे को फर्स्ट मिल्क देना बहुत जरूरी है. और ये फर्स्ट मिल्क जो है, कौन से हार्मोन ने प्रोड्यूस किया है? प्रोलैक्टिन. सो प्रोलैक्टिन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्शन ऑफ मिल्क. सो यहाँ पे आपने क्या किया? एक्सपल्शन भी कर दिया, डिलीवरी पार्चुरेशन भी खत्म हो गया, एंड मिल्क का प्रोडक्शन भी कर दिया. सो स्टूडेंट्स, इस मॉड्यूल में हम लोगों ने क्या पढ़ा? इस मॉड्यूल में हम लोगों ने प्रेगनेंसी के बारे में देखा, पार्चुरेशन के बारे में देखा, एंड लैक्टेशन के बारे में देखा. नेक्स्ट मॉड्यूल में हम लोग चैप्टर को समअप करने की तरफ जाएंगे, वेयर वी विल डिस्कस द कॉन्सेप्ट ऑफ रिप्रोडक्टिव हेल्थ.
कि व्हाट इज ऑल अबाउट रिप्रोडक्टिव हेल्थ, व्हाई इज इट नेसेसरी एंड ऑल ऑफ दोज रिलेटेड एस्पेक्ट्स. अभी तक जो हम लोगों ने कवर किया दैट इज ऑल अबाउट ह्यूमन रिप्रोडक्शन एंड मोर देन 90% चैप्टर इज फिनिश्ड. सो इन द नेक्स्ट मॉड्यूल वी विल टॉक अबाउट द मेथड्स बाय विच वी कैन अचीव रिप्रोडक्टिव हेल्थ एंड इट्स प्रोसेसेस एंड इट्स कॉन्सिक्वेंसेस. आई होप आपको ये वीडियो समझ आया होगा. अगर बाय एनी चांस आपको कोई डाउट्स है प्लीज डू नॉट हेजिटेट टू पुट इट डाउन इन द कॉमेंट सेक्शन. वी विल रिप्लाई बैक टू यू. And if you like our video, please consider liking the video, subscribing to our channel, YSR Academy. And I hope to see you in the next class. Till then, thank you very much and stay safe.